आवाज़ ख़त्म हो गई, ये वाली आवाज़ थी इसमें, देखिए ऐसे आवाज़ दे रही थी, ठीक है। अब वो वाली आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। अब इसका जो आवाज़ है वो मैग्नेट के साइड की आवाज़ है, बाकी हमारी आवाज़ की जो प्रॉब्लम थी ये वाली आवाज़। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्निकल बाय संदीप। दोस्तों, आज एक गाड़ी में फॉल्ट आई है कि इसमें साउंड की प्रॉब्लम है, तो हम इस वीडियो में बताएंगे कि साउंड कहाँ से आ रही है। तो चलिए पहले बाइक स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। तो आप बाइक स्टार्ट कीजिए। कलर को दबाओ, कलर को एक्सीलेटर वाला, कलर का थोड़ा एक्सीलेटर वाला। आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़। अब कलर दबाओ, कलर दबाओ, कलर देखिए, कलर पूरा दबाव ले रहा। देखिए एक्सीलेटर लो, देखिए आवाज़ खत्म हो गई इसकी। कलर छोड़िए, कलर छोड़िए, देखिए कलर छोड़ते इसकी आवाज़ आ गई। देखिए आवाज़ आ गई, कलर लीजिए, कलर देखिए आवाज़ खत्म हो गई इसकी, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम है। चलिए इंजन बंद कर दीजिए। इसकी क्लच दबाने पर कुछ हद तक इसकी आवाज़ ख़त्म हो जा रही है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं किस चीज़ का आवाज़ है। बाकी हम क्लच खोल के आपको दिखाएंगे कि क्या प्रॉब्लम है। ये फॉल्ट इंजन की है, पर हम क्लच के तरफ से ही इसको ठीक करेंगे। आप कमेंट करके, उससे पहले आप कमेंट करके हमें बताएं कि ये आवाज़ कौन सी है। देखते हैं कितने लोग इसकी सही जवाब देते हैं। आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो इसका क्लच कवर खोल लेते हैं पूरी तरह से। क्लच कवर खोल के पूरा निकाल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। इसका फॉल्ट बहुत ही यूनिक है, आप दिमाग लगाएं ज़रूर, आप पकड़ लेंगे इसका फॉल्ट कहाँ से आ रही है। अब इसमें आप ध्यान देंगे कि ये जो टाइमिंग मिली है किक की, ये टाइमिंग पूरी सेम मिली है। इसमें एक एक दांत पूरा अच्छी तरह से मिलाया गया है। हमारे पास सर्विस में आई थी गाड़ी, तो इसकी फॉल्ट थी, तो हमसे बोले कि इसको ठीक कर दीजिए, तो हमने देखा तो इसमें पूरी मतलब टाइमिंग सेम मिलाई गई है जिस तरह मिलाया जाता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक दाता इसकी टाइमिंग आउट करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर शाफ्ट थोड़ी सी बेंड हो जाती है, तो जब हम क्लच कवर बांधते हैं तो शाफ्ट जो हमारी किक की शाफ्ट है ऊपर उठ जाती है, जिससे क्या होती है कि हमारी किक गियर के अंदर जो गियर होती है वो आपस में टकराने लगती है और आवाज़ करने लगती है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसकी एक दाता आउट करेंगे। उससे पहले हम इसका लॉक निकाल लेते हैं और जो स्प्रिंग है उसको बाहर निकाल लेते हैं। अब देखिए हम क्या करते हैं, इसका जो किक शाफ्ट की जो टाइमिंग है उसको हम पूरे टॉप पे करेंगे, मतलब उसकी टाइमिंग पूरी करेंगे। उसके बाद जो उसमें ये टाइमिंग हमारी टॉप हो गई, ठीक है। अब इसमें आप देख सकते हैं एक पॉइंट इस पर बनी होती है। अगर आप मैकेनिक हो तो आप अच्छी तरह जानते हैं, इस पर एक डॉट दी होती है और शाफ्ट पे दो लाइनिंग बनी होती है और दो डाट दी होती है, ठीक है। तो उसको सब लोग मिला के लगाते हैं, हर मैकेनिक यही मत करते हैं, मिला के लगाते हैं, तो ऐसा ठीक होता है। लेकिन इसमें क्या है, मिला के लगाने पे इसमें आवाज़ कर रही थी, तो हम एक दाता इसका आउट करेंगे। मतलब जो पॉइंट है, पॉइंट को नहीं मिलाएंगे, एक दाता हम आउट करके नीचे की तरफ आउट करेंगे। नीचे की तरफ आउट करके उसमें हम लगाएंगे। तो चलिए उसको नीचे की तरफ आउट करके एक दाता लगा लेते हैं, फिर हम आगे बात करते हैं। अगर वीडियो में कुछ सीखने लायक मिले तो यार प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। स्प्रिंग उठाइए, स्प्रिंग पेचकस लगा के उठाइए स्प्रिंग। बस बस बस, ठीक है। एक शाफ्ट दीजिए, शाफ्ट से ठोक के अंदर करेंगे। ठीक है, देखिए हमने एक दाता इसका टाइमिंग आउट कर रखा है। देखिए ये आपको डॉट सी दिखाई दे रही होगी,
ये डॉट है, और स्प्रिंग के जो ये वाली, हाँ ये डॉट हो गई, और इसमें यहाँ पे डॉट होती है। ठीक है, तो इतना हमने आउट कर रखा है, एक डॉट केवल आउट किया है। अब हम क्या करेंगे, इस पर अब किक लगा के, किक गुटका लगा के इस पर हम चेक करेंगे एक दाता आउट होने के बाद कि हमारी शाफ्ट इनपुट शाफ्ट इसमें इसके साथ मूव कर रही है कि नहीं। तो देखिए इसमें इनपुट शाफ्ट इसके साथ घूम रही है, यानी कि हम किक मारेंगे तो हमारी बाइक स्टार्ट हो जाएगी। कई बार क्या होता है, टाइमिंग आउट होने के बाद हमारी बाइक स्टार्ट नहीं होती, पूरी किक काम नहीं करती है, मतलब पूरी अच्छी तरह से घुमा नहीं पाती है मैग्नेट को, इसीलिए वो काम नहीं करती। ठीक है, तो इतना तो काम कर रही है। अब हम इस पर लॉक लगा के, इस पर लॉक लगा देंगे। लॉक लगा के अब पूरी तरह क्लच अच्छी तरह से बांध लेते हैं, फिर मैं आपको लास्ट में साउंड इसकी सुना देता हूँ। तो फाइनली हमने इसका पूरा क्लच वलच सब बांध दिया है। अब इसको स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुनते हैं कि कैसे। देखिए देखिए आप इसकी पहले जो आवाज़ थी वो आवाज़ ख़त्म हो गई, ये वाली आवाज़ थी इसमें, देखिए ऐसे आवाज़ दे रही थी। ठीक है, अब वो वाली आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। अब इसका जो आवाज़ है वो मैग्नेट के साइड की आवाज़ है, बाकी हमारी आवाज़ की जो प्रॉब्लम थी ये वाली आवाज़ की थी। ठीक है, ये वाली आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ यार हमारे चैनल सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।